Firdaus ji, please listen me. Today date is 2nd of Feb 2023. Time is 03:37. No, please listen me. First of all, very good morning. By the way, it's a past afternoon. कह रहा जब मिलो तब सवेरा. So whatever is the thinking of Mariam Nawaz Sharif, Rizara is totally a personal subject. Whatever she take a oath, it's a personal. She never, she never tied any kind of a special protocol to be in a limit or in a business world. So Mr. Sibley Saab, as you said that Modi was very much used to visit Pakistan to eat pipa or something. No. Please allow me to correct you. You know why they visit? They visit only for drugs. Opium. This is my investigation report. In simple. It's not cannibalism. It's addiction. They like to consume opium, afim, by anyhow method. Simple. They use their salaries to bought opium, 2 kg, 5 kg, 8 kg, 10 kgs. That's it. And the same is the case of females also. From the what is the reason of captivity of a women and girl childs by these cannibalists? Simple. They make they put a habit inside them to consume drugs. They are increasing the number of consumer or buyer of opium. When I heard the Rabi Pizda was habitual in having drugs, the opium. Now, I would like to tell you, Firdaus ji, why Mariam Nawaz Sharif is not willing to be visit me, because she is a drug addicted. It's an official statement. I feel very sorry about her. But they say it's a normal. Yaar. The upper segment in a politics, in a police, in security forces, the 95% are in addiction. I don't know whether she is learning or not, and want to leave this addiction or not, but yes, it's very hard to leave. Afeem ki wajah se hi yudh hai. Drugs ki wajah se. Drugs cartel. मेरे से भी किसी ने पूछा है कि who are those don't want to be Kashmir conflict can be solved. Who are those? Simple. Drugs cartel. Drug mafia. Police are involved. The case of Iswajit Sharma is clear. He do the rape, but as he raid on a 1,000 kg, suppose he raided on a 1,000 kg ganja, they show only a 50 kg and then a 950 kg ganja they sold out. This is the happening. It's a happening. You know, since when the Indian government is in deep trouble, when we captured a voice that Modi, Narendra Damodar Das Modi, the Prime Minister of India, from a Prime Minister office, is very much habitual in taking mushrooms. Red and white shrooms. Red shrooms. So highly psychedelic. Psytrance. नशे की हालत और नशे के कारोबार में पिक्चर बनी उड़ता पंजाब. पंजाब के अंदर
भारत के पंजाब में या उस तरफ भी सरदारों में और विदेश से आए हुए एनआरआईज में ड्रग्स लेने की आदत इतनी खतरनाक कि ड्रग्स लेते समय वो किसी से भी दोस्ती कर लेगा, फिर मारा जाता है। केस ऑफ विश्वजीत शर्मा सिंपल, वो ड्रग की इतनी खतरनाक एडिक्शन में जा चुका था, बाहर नहीं आ पा रहा था। ड्रग्स लेने की किसी के साथ बैठ गया, अब ज्यादा हो गई वहीं बैठ गया, उसके बाद चेंज सब कुछ और कोई बात नहीं थी। धीरे धीरे अफगानिस्तान के हालात, ईरान, इराक, सीरिया, सऊदी अरेबिया, मैं तो गॉड नोज पता नहीं सऊदी अरेबिया कैसे बन गया शहर ऐसा, 50 किलोमीटर में तो है नहीं। एडिक्शन, अफीम, कश्मीर के हालात सुधर गए तो दोनों देशों की आर्मी को अफीम कहां से मिलेगी? अफीम के बहुत बड़े बड़े खेत व्लादिमीर पुतिन के हैं, बाइडेन के हैं, बाजवा के, अफीम के खेत हैं। अफीम की पैदावार जो है, मैं जानता हूं, रोज नहीं नहीं पुलिस चाहे कितना भी चाहे, फिरदौस जी, रियलिटी है, पाकिस्तान और भारत का कुछ एरिया, जम्मू कश्मीर, नॉर्थ ईस्ट, पंजाब और मैं आपको बताता हूँ एक और जगह है बहुत ज्यादा, गोवा, मुंबई, ड्रग्स की इतनी भयानक चपेट में है। ये जो कार्टल है ये कैनिबलिज्म की हद तक चला जाता है। हॉन्ड्रस धरती पे सबसे ज्यादा अफीम और कोकीन की सप्लाई करने वाला देश है, हॉन्ड्रस। जब से मैंने ड्यूटी शुरू करी तब से जो है हॉन्ड्रस में ही ड्यूटी रही है हमारी। सोमालिया, अफ्रीका के की वाइल्ड लाइफ का खत्म होना सिर्फ और सिर्फ ड्रग्स का कारण है। अमेरिका जैसा देश स्मैक कोकीन कि भयंकर चपेट में है। खुद अब्राहम लिंकन का जब खजाना हमने पकड़ा तो पता लगा कि भाई अब्राहम लिंकन के पास ब्लैक गोल्ड था। व्हाट वाज अ ब्लैक गोल्ड? इट वाज अफीम। हैं? हजारों टन अफीम अब्राहम लिंकन ने अपने पूरे प्रेसिडेंट के कैरियर में सिर्फ अफीम इकट्ठी करी। जब ICJ में मैंने ये रजिस्टर्ड कराया तो सब हैरान हो गए कि अमेरिका का प्रेसिडेंट, जो कि इंटरनेशनल लॉ के मुताबिक ड्रग्स का कारोबार, अफीम को प्रतिबंधित मादक पदार्थ माना गया है, अब्राहम लिंकन इतिहास में इतना बड़ा, मैडम क्यूरी, अल्बर्ट आइंस्टाइन, इतने बड़े नाम, और सिर्फ अफीम। अफीम का नशा और कैसे ज्यादा खतरनाक किया जा सके? खुद नेशनल सिक्योरिटी गार्ड ऑफ इंडिया ने एडमिट किया कि वो अफीम लेना सिखाते हैं। पानी कोई विद्या होती है तो उसमें अफीम ले लो, फिर जाओगे तो ये तो मेडिसिन में आ गया। अरे भोसड़ी के, तू बैठ के लौड़े, ड्रग एडिक्टेड है चूतिए। तू एडिक्शन में है,
चूतिया औरत मरियम नवाज, तू नशेड़ी है, होश ठिकाने ला, वो छोड़ तेरी पब्लिक प्रोफाइल क्या है। कभी आदत पड़ गई होगी शुरू से स्कूल कॉलेज से। मरियम नवाज शरीफ का एक ऐसा किस्सा जो आज मैं आपको बताता हूँ, यहाँ हैरानी हो जाएगी। मरियम नवाज शरीफ एक बंदे से मिलना चाहती थी, ठीक है, उस बंदे की इज्जत भी बहुत करती है ये, इतनी इज्जत करती है कि उससे इसने शादी तक कर ली। हाँ, दो हजार सात में मरियम नवाज शरीफ की उम्र 22 साल थी, 29 साल, 29 साल की उम्र 2007 में मरियम नवाज शरीफ ने एक कंपनी के प्रोडक्ट की प्रमोशन करी पाकिस्तान में, और तब नवाज शरीफ पाकिस्तान का प्राइम मिनिस्टर था शायद। बारादारी कॉलेज के बाहर हार्पिक कंपनी की प्रमोशन में मरियम नवाज शरीफ का रास्ता रोकने वाला नवाज शरीफ था और शहबाज शरीफ, और उन्होंने मरियम नवाज शरीफ को होस्टेज लिया और जबरदस्ती उससे निकाह की बात करी। सुनते रहिए, बात बढ़ गई। मरियम नवाज शरीफ ने कहा, मैं जिस कंपनी की प्रमोशन कर रही हूं वो कंपनी वाला तो बचाएगा मुझे। रैकेट एंड कॉलमैन की कंपनी, उसके प्रोडक्ट हार्पिक की प्रमोशन के दौरान मरियम नवाज शरीफ का बलात्कार करने की कोशिश की गई बीच रोड पे। फिरदौस जी लिखते रहिएगा, अब देखिए क्या खेल है। आप पूछिए आराम से, मरियम नवाज को सामने बैठा करके, ये क्या कह रहा है ये। जिस मकान में मरियम नवाज शरीफ केयरटेकर का काम करती है, उस कंपनी के ओनर के लोगों ने आकर के सीधे तौर पे नवाज शरीफ को कहा कि आज के बाद पाकिस्तान में जो कुछ भी है हमारी कंपनी का वो ये देखेगी। मरियम नवाज शरीफ भी जिद पे अड़ गई, उसने कह दिया पाकिस्तान में नवाज शरीफ तू तो गया। अब वहां से इन दोनों के बीच में वॉर शुरू हुई। बुश की बहुत बड़ी बड़ी कंपनियां उतरी ड्रग्स के लिए, ड्रग्स का कारोबार ही हो चाहे कुछ हो। मरियम नवाज शरीफ की आज उम्र जो है 44 साल है, मेरे से एक साल छोटी है। हार्पिक कंपनी के उस मालिक को देखने की इच्छा में, मार्स कम्युनिकेशन के उस मालिक को देखने की इच्छा में मरियम नवाज शरीफ ऑनेस्टली उसकी मैनेजर अपॉइंट हुई। कई मैनेजर अपॉइंट हुई, उजमा बुखारी भी उनमें से एक है। और जी हां, जिसको जारा भी बोलते हैं। अब ये बात उसके ओनर तक पहुंची। मरियम नवाज एक तरफा प्यार में उसको ढूंढती रही पर कभी मिल नहीं पाया वो। फिर एक बार उसने मौका दिया, उसके टीम ने उसको बोला साहब ये आपसे मिलना चाहती है, पर अनजाने में उससे मिलने एक लड़का पहुंचा, वो जानते हैं कौन था? वो मैं था, ट्विटर पे सोशल मीडिया एक्टिविस्ट। मरियम नवाज को यह बताया गया कि आप जिससे इतने वर्षों से मिलना चाहती हैं, जिससे आपने निकाह किया है, वो आपसे मिलने आ रहा है। कनॉट प्लेस में अपनी गाड़ी में बैठे हुए उस लड़के का इंतजार कर रही थी, पर पहुंच गया मिलने कौन ही तेज।
मरियम नवाज को लगता है कि अच्छा बेवकूफ बनाया बेटा। मरियम नवाज ने मिलने के लिए कहा, हितेश से मिलने के लिए उसने अपने कुत्ते को भेज दिया। कैसल लाइन के पास कनॉट प्लेस की उस बेंच पे बैठा हुआ वो कुत्ता मरियम नवाज शरीफ का था, पर मरियम नवाज शरीफ को तो हार्पिक के ओनर से मिलना था, पर ये हितेश कहां से बीच में आ गया। मरियम नवाज शरीफ अपने उस अनदेखे अनजाने मालिक की सेवा में हितेश भाई की तबीयत से लड़ाई कर रही है, तबीयत से कह रही मुझसे क्या मिलेगा, मेरे कुत्ते से मिलने पहले। हितेश भाई भी कलाकार है, कह रहे अब जब शादी की बात करी रही है रोज तो सारी बातें करी रही है, क्योंकि इसको ये पता लगा कि वो बंदा मर चुका है बाद में शायद, तो उसने कहा अपने भाई बाप को भेजती मिलने के लिए, तो भी बात सही थी, फिर कुत्ते को भेज दिया, यही तेरे भाई बाप है, चल कोई बात नहीं भाई इसको ही सलाम कर लेंगे। बाद में उस बंदे ने मैसेज भेजा मरियम नवाज शरीफ के पास कि मैं आया मिलने, आपने मुझे पहचाना नहीं, और मैं एक ही बार मिलता हूं किसी से, अब आपसे मैं कभी नहीं मिलूंगा। हार्पिक कंपनी के प्रमोशन से शुरू हुई नवाज शरीफ और मरियम नवाज के बीच में यह लड़ाई पाकिस्तान में एक ऐसा रूप ले गई जिसमें खुद पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का ओनर इमरान खान भी इन्वॉल्व हो गया, और पाकिस्तान में शुरू हुआ कत्लेआम का सिलसिला। रैकेट एंड कॉलमैन, रैकेट एंड सन्स कंपनी है, रैकेट एंड कॉलमैन RC, हम बताएंगे ना गेम। कल मैं बात कर रहा था सेकंड लाइन पे, मैं ही था वो आदमी, तो मरियम नवाज भी समझ गई, कहती काम करना है तो कुछ काम करना है, मैंने कहा बताओ जी क्या काम करना है, अब जो काम करती है वही काम बताएगी, उतने बड़े साहब के घर में झाड़ू पोछा बर्तन करती है। मैं कहा जी ऐसा मेरी इच्छा नहीं है, बाप कर चुका है मेरा, अब नहीं करता मैं। कह रही हमारा एक मकान है वहां जाकर के उसकी केयर टेकिंग, मैंने कहा यही काम रह गया मेरा, मैं तो नहीं करता। मरियम नवाज को लग गया बुरा, कह रही जब मैं करती हूँ तो तू क्यों नहीं करेगा। देख मरियम नवाज ऐसा है, तेरे उस साहब से मुझे कोई लेना देना है नहीं, फिलहाल कंपनियां मैं खरीद रहा हूं, होगा तेरा साहब पैसे वाला, हमें क्या लेना देना है। हार्पिक कंपनी रैकेट एंड सन्स जिसका अब नया नाम है, उसका नया ओनर मैं हूं, कल ही रात खरीदी है, और जिस होटल में कल आपका शो था ना, आप शो कर रहे थे, हमने होटल की डील करी, मैरिट खरीदा है। ने मुझे क्या, कह रही ये कनॉट प्लेस है, मैं भी गया कैसल लाइन की तरफ, मुझे क्या पता, कॉल मेरे पास भी आ रखी थी, मैं भी वहां जा कनॉट प्लेस है, 20 रुपए की सिगरेट खरीदी, 18 रुपए की क्लासिक रेगुलर, बैठी अपना एक क्लासिक रेगुलर पी, ऑर्डर हुए वहां से, ठीक है देश भाई सिक्योरिटी टाइम खत्म हो रहा है, अब घर की तरफ प्रस्थान कीजिए, मैंने ठीक हुए मैं चलता हूँ, मैं सिक्योरिटी ब्रीच करता नहीं कभी भी। BDS की कॉल थी, एक गाड़ी थी, ठीक है जी। मरियम नवाज कह रही मिलना मरियम नवाज को अपने साहब से, ये कहां से आ गया, मरियम नवाज के साहब का इकबाल बुलंद रहे, और मैडम मैं तो शोर हूं आपका, मुझे क्या लेना देना, तेरा साहब कौन है, टाइम नहीं है मैडम के पास। बताओ मैं क्या करूं भाई, मैं कह रही अपनी ड्यूटी पे, मैं अपनी ड्यूटी पे हूं, नहीं दिल्ली के कनॉट प्लेस में
साहब आया इस काव्य, मुझे कोस रही है तब से, मेरा ध्यान इस पे था, ये वहां क्यों पहुंच गया? मैं आपका पीछा थोड़ी कर रहा था। रैकेट एंड कॉलमैन, नहीं, मार्स कम्युनिकेशन खरीद ली, मार्स मार्स खरीद ली, खरीद ली सर। तो फिरदौस जी, मामला ये है, अब ये मेरे से कहती है, कह रही ये ना दिमाग लगा रहा है कुछ ज्यादा ही। कह रही ठीक है, पैसा होगा इसके पास, कोई बात नहीं, काम कर रहा तो कमा ही रहा होगा, मतलब ये, हाँ, मैरिट खरीद लेगा। अच्छा जी, गवादर खरीद लेगा, खैर नशा कुछ ज्यादा करने लग गया है, एविडेंस रखा है, पढ़ ले, समझ में आ गई? तो जिस पॉलिटिकल पार्टी पे कब्जा करने की सोच रही थी ना प्रधानमंत्री बन के, वो पॉलिटिकल पार्टी खरीदी मैंने, पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज, बात कर रही है। एक टेबल जो है ना मेरी मरियम नवाज के बगल में ही लगवा दो यार जरा। और फाइलें थोड़ी उधर। मैंने कुछ कहा तेरे साहब को? मैंने कहा ना तेरे साहब का इकबाल बुलंद रहे भाई, तू उसकी प्रॉपर्टी मेंटेन कर। अब रोज ये अपने साहब को बोलती, साहब मैं आपकी मैनेजर, ठीक है जी, पर सुनने वाला इधर से मैं भी हूं, मेरी मैनेजर साहब को कह रही साहब सैलरी 8 लाख, हाँ साहब लिख ली। मैं कह रहा यार बात किससे करती है ये अपने साहब से बात कर रही, कौन है इसका साहब? यार मैं बड़े दिन से परेशान, यार मामला है क्या? पता चला रैकेट, ये हार्पिक का केस क्या है ये? मतलब हार्पिक ये अपनी उस कंपनी के प्रोडक्ट की इतनी बड़ी फैन है, मरियम नवाज शरीफ, हार्पिक से हम टॉयलेट साफ करने की बात करते हैं ना, आती है। अगर तुम्हारे घर में हार्पिक है तो तुम मरियम नवाज की टीम में हो, वरना नहीं हो। ऐसा है, देख तू अपने साहब की नौकरी कर रही है, बहुत खुशी की बात है, हार्पिक तेरे साहब का प्रोडक्ट है, बहुत खुशी की बात है। अब लिख ले कागज पे जरा, इधर रख दे जरा उसे, रैकेट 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 एंड कॉलमन खरीदी, कंपनी खरीद ली, शाबाश। तो क्या हो गया? मैंने कुछ कहा तेरे साहब को? कुछ कहा मैंने? ये इसको इतना बुरा लग गया, इसके साहब की एक कोठी है कहीं पे, कह रही उसकी देखभाल का काम कर ले। मैं तो नहीं करता, बाप ने किया बहुत है। तो अब उसे खुंदक में, मैं कहा मेरे बेल्ट नंबर रैंक तो देख ले, पढ़ाई करता हूं मैं, कह रही तेरे ग्रेजुएशन में नंबर तो आए नहीं है। मैं कहा 42 43, मैंने रीचेक कराया, मैंने 80% आए हैं, 80% है मेरे, और यूपीएससी में जो है ना 80% है। कोई बात नहीं, अब मुझे क्या पता तेरा हार्पिक वाला साहब कौन है। होगी भाई तेरे साहब की कोटी वोटी, मैं तो नहीं करता वह काम, केयर टेकिंग का काम है। मैं कहा आते जाते सल्यूट करते रहो तुझे। ब्रिटेन की कंपनी रैकेट एंड कॉलमन, मैं तो मार्स कम्युनिकेशन हैंड ओवर हुई,
मार्स नहीं, कम्युनिकेशन बनाई है कंपनी, नहीं मार्स कम्युनिकेशन तो बना रहा हूं। वीर जारा पिक्चर लिखने वाली मरियम नवाज अपने साहब को अपना भाई बाप सब मानती है, और इधर से शाहरुख खान किरण करके पहुंच गया वीर जारा में, भाई भोसड़ी के अखले। ये सब सारे सेलिब्रिटीज को देखती थी, ये भी नहीं है साहब है कौन है किंग चार्ल्स, नहीं ये भी नहीं है, इतनी तो इसकी आईक्यू है। और बीच में पिक्चर में एक बंदा आ गया, कह रहा यार ये कंपनी खरीदे जा रहा है। मैडम देखो ऐसा है, मैंने कहा ना आपके साहब को प्रणाम है, हाथ जोड़ के सर झुका के, मैं आपकी नौकरी के बारे में कुछ नहीं कह रहा, ऑनेस्टी इज द बेस्ट पॉलिसी, आपकी ईमानदारी को सैल्यूट करते हैं मैडम, ठीक है जी, मेरी बात सुन लो, आपकी ईमानदारी को सैल्यूट करते हैं, आपके साहब का इकबाल बुलंद रहे, शादी मुझसे हुई है यार। बीच में कुछ जो भी पिक्चर में आया ना वो उसके लिए मैं नेगेटिव होने के लिए तैयार हूं। मैं इसको समझा रहा हूं, देवी जी आप मेरी बीवी हो, हार्पिक कितनी सी बात कंपनी खरीद लूंगा। अब जितने घर हो, 10 लाख घर भी होंगे धरती पे, इतना पैसा है मेरे पास, मैं क्यों टक्कर लूं भाई तेरे साहब से, बेवकूफ समझा है क्या मुझे। अब तक 52 पिक्चरों की स्टोरी लिखने वाली मरियम नवाज उर्फ जारा वर्ल्ड की टॉप क्लास बेस्ट मूवीज की स्क्रिप्ट लिखने वाली जारा, साफ मिला नहीं तुझे तेरा, बड़ी पैर की लौड़ी है, बाकी चूत तेरी कुत्ता भेज दिया, कह रही इससे मिलने, तो तू गाड़ी में बैठी थी मिलने नहीं आ सकती, करी गाली दे रहा है, गाली मैं बैठ के तेरी गांड तक मार लूंगा, तू दिमाग मत लगा, मैं जो दिमाग की मार चुदी पड़ी है उस दिन से, ये कौन है बता, कह रहा कह रहा मरियम नवाज ने भेजा है, अरे मुझसे बाद में मिले, पहले मेरे कुत्ते से मिल ले, तेरी माँ का भोसड़ा दिमाग की माँ बच्चो, बता दे रहा हूं मैं, ड्यूटी पे मैं भी चल रहा हूं भाई, ड्यूटी ड्यूटी पे तू भी होगी, ओनर तक पहुंच नहीं सकते भाई, क्योंकि ओनरशिप पे पहुंचने के लिए उतना पैसा देना पड़ता है। अब मेरी चीजों की ओनरशिप के लिए जो है, नहीं एक बार किसी एक को दिखाएंगे, मेन में तो 800 करोड़ है डॉक्यूमेंट देखने के लिए, अभी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डॉक्यूमेंट मैंने भेजा है फिरदौस जी को। देखिए साफ सीधी सी बात है, घंटा मेरा चूतिया समझ रही है तू मेरे को, बकवास बंद कर, तेरे साहब की कोठी में मैं केयर टेकर बनूंगा, चूतिया समझ रही है मेरे को, मैंने मना कर दिया, इसकी झाट से लग गई, मैं जो तब से कुंदक में बैठी हुई, ये मना कैसे करेगा, मैं देखती हूं काम धाम, तू क्यों नहीं देखेगा, बता कौन सी कौन सा घर की बात कर रही है, खरीदा मैंने बोल, मैंने कुछ कहा साहब को भी बताओगे तेरे, डील तो डील है, मैं हम तो बोलते ही नहीं, हम तो डील डाल के छोड़ देंगे, उस दिन से कनाट प्लेस में तेरा साहब भी आया था मिलने तेरे, मुझे क्या पता, मेरी तो ड्यूटी लगी हुई थी, आरटीएक्स हटाना था, शायद वही आ रहा होगा, यहां से नरेंद्र दामोदर दास मोदी से लेके जिंगपिंग और बाइडन और डोनाल्ड ट्रंप तक साफ बने फिर रहे, पर मैं तुझे भरोसा दिला रहा हूं तेरा साफ नहीं है, इतनी तो नॉलेज मुझे भी है, मेरी ड्यूटी लगी थी आरटीएक्स हटाने की,
गोपाल दास बिल्डिंग वगैरह सब जगह से आर्टिकल चढ़वाया मैंने। उस दिन भी क्या था, हाँ एरिया सिक्योर करने, एरिया क्लीन देना था। हमने हटाया अंदाजन 3 लाख टन के लगभग आर्टिकल चढ़ाया, 3 लाख टन लगाया लगाया तेरे साहब को मारने के लिए। ये तो कंफर्म है, बीडीएस की रिपोर्ट लिखनी है लिख ले, अपनी जानते भी तेरा साहब कौन है। तो तेरे मुंह से क्या फूल झड़ रहे हैं? उधुओं क्या हरकत करी तूने कनॉट प्लेस में? मुझे पहले बता रही थी वो पार्ले जी का बिस्किट मांग रहा था, वो आऊंगा कैसे दिन ले भाई। तू है अच्छा, डोंट बकवास, डोंट बकवास। टेबल अब एक टेबल लगेगी मरियम नवाज के बगल में। हाँ हाँ कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, नहीं जहां तेरी टेबल है वहां मेरी टेबल है, देख लेंगे कौन कितना बिजनेस करता है। तो तुझे पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज चलानी थी, प्रेसिडेंट बनना था, प्राइम मिनिस्टर बनना था, खरीद दी ना तेरे लिए। खरीद दी ना, अब क्या दिक्कत है तुझे? लिख दिया ना 2500 मिलियन US डॉलर पर मंथ सैलरी लिख दी ना, अब क्या चाहिए तुझे? 2500 मिलियन US डॉलर पर मंथ तेरी सैलरी, लिख दी तो लिख दी भाई। मैं वही हूं यार, ट्विटर वेरीफाइड नहीं है, क्या करूं? इधर आसमानी कलर की टी शर्ट पहन ली ना, बहुत है यार, मानती नहीं यार। फिर ड्यूटी लगी तो देख लेंगे। मुझे नहीं पता भाई, फिर बीच में तेरा साहब बिहार गया था सुना, तो बिहार ड्यूटी करनी पड़ गई। नहीं पाकिस्तान कहाँ है अभी तक? नहीं नहीं उसी की तो तैयारी चल रही है। अमेरिका होके आया हुआ है वो, मैं इसको कह रहा हाँ ये अपने अपने रूम में जो है ना ऐसे करके सोई हुई हूँ आराम से, आंख बंद करके रेटी हुई ठीक है। और पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज के हालत खराब हो रही, पार्टी खरीद ली गई, नवाज शरीफ शाना निकला। नवाज शरीफ ने क्या करा कि इसके पहले कि मरियम नवाज जो है क्या पार्टी पे कब्जा करती ठीक है अपनी अपनी रणनीति से, वो पार्टी बेच के निकल गया। और सीधे बात करी मेरे से ठीक है कि भाई ऐसा है पेमेंट तो होगी तो सीक्रेटली होनी चाहिए। मैं कहा भाई डॉक्यूमेंट तो बनेंगे, गवर्नमेंट को तो पता लगेगा, बट हाँ ये उसमें हम लिख देंगे कि ओनरशिप के बारे में, उसमें एक पैसा होता है वो रख देंगे हम ठीक है, कि भाई अमाउंट नहीं पता लगेगा, बिक गई ये तो पता लगेगा, क्योंकि उसके बिना तो सौदा होता नहीं है ना, मीडिया तो चाहिए, और उसमें ये नहीं पता लगने देंगे हम कि अभी कितने में बिकी। नवाज शरीफ ने पार्टी भेज दी, अब मरियम नवाज मेरे पीछे पड़ गई, ये इन्फॉर्मेशन तो कोई भी निकाल लेता है, कितने में बिकी जरा ये पता कर, कितने में भी बिकी हो मैंने खरीदी है। नवाज शरीफ इतना श्याणा आदमी बन रहा कि चुपचाप पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज बेच के निकल गया, इससे पहले मरियम नवाज शरीफ जो है पार्टी पे कब्जा करती। अब मरियम नवाज शरीफ पे भी केस रजिस्टर्ड हो रहे, पर होंगे नहीं कोई कारण है, नहीं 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 कल इसका रिजल्ट आया ठीक है, सोशियोलॉजी में फेल मैंने देख लिया, मैंने कहा देख ले ठीक है, क्योंकि हाँ हाँ मैंने लिखा था अब्यूज फ्रॉम अ पब्लिक यू कांट टैकल इट लाइक एन वर्ल्ड वॉर। मैं पब्लिक में सब मैंने कुछ बोला उसको वर्ल्ड वॉर की तरह टैकल नहीं कर सकती, यू आर फेल इन सोशियोलॉजी इन पीएचडी,
पता नहीं पीएचडी का क्या बोल रहे हो, फिजिकल डॉक्यूमेंट होता है पीएचडी। पीएचडी पता है किसे कहते हैं? लिखने को, सिर्फ लिखना होता है। पीएचडी करनी है किसी सब्जेक्ट में, बाजार से जा कॉपी ले आ, मैं करवाता हूँ पीएचडी। बहुत आसान है पीएचडी करना। कोई एक टॉपिक ले ले, सोशियोलॉजी है, फिजिक्स है, केमिस्ट्री है, बायो है, कोई एक टॉपिक उससे रिलेटेड ही लिखती रहे। फिर उसको डिजिटल करना पड़ता है उस हिसाब से। कल मैंने फिर मैं समझ गया, अब मैडम के जर्क लगेगा, तबीयत का जर्क तो लगा इसे। ठीक है, मैंने इसकी प्रोफाइल उठा के प्रिंसटन में भेज दी। मैं कहा प्रिंसटन में भेजे, इसकी प्रोफाइल चेक होगी पूरी। अब आप समझे पीएचडी कैसे होती है। पीएचडी में सिर्फ लिखना होता, फिजिकल डॉक्यूमेंट क्या है। मैंने क्रिमिनोलॉजी में टॉप किया। सोशियोलॉजी तो बहुत पहले कर ली, 3 महीने, 3 महीने पहले रिजल्ट आ गया। ठीक है, हाँ हाँ पीएचडी हो चुकी है मेरी। एक फॉर्मूला भी बता दोगे ना तो केमिस्ट्री में पीएचडी मानी जाती है। एक नई थ्योरी दे दोगे तो। अब समझे, अब मरियम नवाज जी जो हैं, अब करे तो करे क्या। पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाज यार बेच के निकल गया यार, अब को किसके हाथ गई अब क्या है नहीं पता। मैं हूं ना डार्लिंग, जब तूने बेडरूम में फोटो लगा दी, अब फिर बैठ के लौटो कि मानी चोद दूंगा। अब इसे खुंदे किस बात की, मेरी मेहनत थी, मैं अपनी मेहनत से क्यों नहीं लेके आई। मैं तेरे से ज्यादा इंटेलिजेंट हूं, मान ले मेरी बात यार। डायलॉग बाजी में मैं बापों का बाप हूं तो समझ ले। रखना पाकिस्तान मुस्लिम लीग नवाजी करी, फिर ये इसके ट्वीट, मैं ओरिजिनल मैं हूं, मैंने ट्वीट किए तो क्या हो गया इससे। मैं तेरे साहब वाब के लिए घंटा काम नहीं करता, खुंदक मत दिलाए तो तेरा साहब भी खाली खा जाएगा। मेहनत मेरी, पैसा मेरा। अब चुपचाप जो है, तो क्या हो गया इसमें। अब तू अपने साहब से मिल पाए नहीं मिल पाए, इसमें मैं क्या करूं। साहब से मिलना है तुझे, हमें तो नहीं पता भाई तेरा साहब कौन है। वो मिलना ही नहीं चाहता किसी से, पता किया था हमने। नहीं वो तो हाँ है ना बोलता है, रैकेट एंड कॉल कॉलमन के कल उसमें भी यही बात हुई है, बोल दिया था, बोलो हितेश का मैसेज है, कंपनी परचेज करना चाहते हैं। और ठीक, नहीं, कुछ दिखा के चले गए, अरे दिखाई दे रहा है। हमने बजर कटवा दिया डील, उसका जो पीएस है वो भी हैरान हो गया कि कंफर्म है। साहब से पूछ ले, हमारी तरफ से दिखा दे कुछ, अपने आप समझ जाएंगे। साइन करके चले गए, बता रहे हैं ये तो बिजनेस वॉर है और मैं इसका बेताज बादशाह, और इस तरह से डिजाइन कर रहा हूं कि कभी बिक ही नहीं सकता दोबारा, कोई खरीद ही नहीं पाएगा। अगर किसी को लगता हो ना, नहीं मैडम मेरे मरने के बाद भी जो है इसमें ओनरशिप में, ठीक है मेरी वाइफ और 3 बच्चे, हाँ आप भी हो सकती हैं, पर जब तक आपसे मुलाकात नहीं होती। मेरे से मिलने की किसने शर्त लगाई है, मेरे से मिलना कोई मुश्किल थोड़ी है, जब मर्जी मिल लो। कुछ भी बोलो मैं जवाब देते ही नहीं, बोलते रहो लड़कियों के बात का क्या बोलना, कुछ खुंदक वहां के झापड़ झूपड़ मार दे क्या फायदा। और मैं थोड़ी जवाब में उसके कपड़े फाड़ूंगा,
कई बार मैं कई वीडियोस देखता हूँ, उसमें कई औरतें जो है किसी आदमी को मार पीट रही होती है, वो बंदा चुपचाप पिट जाता है। मैं उस आदमी को बहुत बड़ा आदमी मानता हूँ। अच्छा, वो तूने इसके कपड़े नहीं फाड़ दिए। तो फिजिकल तो फिजिकल ही है, कहने से कुछ भी हो उससे कुछ बात नहीं। ये तो वर्ल्ड वॉर से, वर्ल्ड वॉर से ज़्यादा खतरनाक जो है ना, वर्ल्ड वॉर कभी नहीं होती। कहते हैं ICJ कहता है वर्ल्ड वॉर चलने दे, वर्ल्ड वॉर मत कर देना। समझ में आई? शब्दों में कुछ भी बोलो पर फिजिकल हार्म नहीं होता। बहुत सी वीडियोस देखी मैंने, एक औरत जो है कभी रेलवे स्टेशन में, कभी गांव में, कभी कहीं पे एक आदमी को बहुत मार रही है, पीट रही है, पर वो बंदा पिट जाता है चुपचाप, वो पलट के जवाब नहीं देता। तो मेरी नज़रों में वो आदमी बहुत बड़ा है। ठीक है, उस औरत की कोई परेशानी होगी, कोई बात नहीं। और आगे बात मुझसे मिलने की, तो कभी भी मिल लो मेरे से, जब मर्जी आ रहा हूँ। मैं तो अपने घर में बैठा हूँ, घूमता फिरता रहता हूँ। अब ये जिद में पड़ी हुई कि मैं इसका पैसा नहीं पहुंचने दूंगी, अरे मैडम आपको परेशानी क्या है, मैं तो ये जानना चाह रहा हूँ। मैं जिस रास्ते अपना पैसा लेके निकल रहा हूँ ना, वो इतना सिक्योर है कि उसमें मैं भी जो है साइड से ब्रीच नहीं कर सकता। बिल्कुल हूं मैं। अभी मैंने पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का डॉक्यूमेंट फिरदौस जी आपको आपको भी शेयर किया है, और पाकिस्तान तहरीक इंसाफ को भी शेयर कर दिया। मैं ओनर हूं तो हूं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का, और पता नहीं कितनी पॉलिटिकल पार्टी है, मुझे तो खुद नहीं मालूम है। इसलिए एक बार अपनी अपनी पॉलिटिकल पार्टी में जाके चेक कर लो भैया, क्योंकि पार्टी के अंदर सीधे नियम है। महिलाओं का वर्चस्व रहेगा नहीं, संभाले प्रधानमंत्री कोई बने मेरे को परवाह नहीं है। पुरुषवाद हमें पसंद नहीं है, क्योंकि मेरा पुरुषवाद पता है क्या है? जब सुबह 6 बजे उठी गई है तो नाश्ता भी बनाई दे यार। हम तो 11 बजे से पहले उठने वाले हैं नहीं। साफ सीधी सी बात है, जाने लगे ड्यूटी जाने लगे बता दिए, गेट बंद करूंगा। ये पाकिस्तान के अंदर एक ऐसा मामला है, एक ऐसी बल्कि ज्यादा ही होंगी फिल्में, तो जो गाने भी इसने बहुत लिखे, आशिकी 2 का गाने लिखने वाली मरियम नवाज शरीफ, एलिस जारा, वी जारा फिल्म की स्टोरी, ठीक है, ऐसे बहुत सी ऐसी मूवीज हैं, मैक्सिमम लव स्टोरी लिखी है उसने, अच्छा है। तेरे साहब की फोटो वायरल करनी पड़ेगी लगता है। मुझे क्यों जेलसी होगी? मैं तो मुझे तो और अच्छा लगता है, बहुत ऑनेस्ट है यार तू, ऑनेस्ट। जिस जो ऑनेस्ट होगा ना वही आगे बढ़ेगा, उसके तो क्राइम भी नहीं देखते। ईमानदारी पे रहने के लिए ना कई बार आदमी क्रिमिनल डिक्लेयर हो जाता है। मेरे पे कोई एफआईआर नहीं है, मेरी पुलिस जांच की कोई फायदा नहीं है, मेरी जांच की कोई फायदा नहीं है ना। मैंने रेप किया, ना किडनैपिंग करी, ना कैनिबलिज्म है, ना कभी पिप्पे में जाकर के सबके साथ मिलके किसी को काट पीट दिया, कोई फायदा नहीं है। तेरा साहब उस दिन आया कनॉट प्लेस? बिल्कुल आया। तेरे साहब के जाने के ही तो 15 मिनट बाद मेरी ड्यूटी ऑफ हुई है, तभी तो मैंने सिगरेट पी है।
तेरे साहब की गाड़ियां निकल गई, फिर मैंने सिगरेट पिया। LIC बिल्डिंग के पास बैठा था, यही लिंक पता था, हार्पी की पता था, रैकेट एंड कॉलमन तो किसी और की है यार, एक नहीं उसकी कंपनी बहुत है उसकी तो। देख लिया मैंने, अब क्या प्लान है? लगा लेना तो क्या हो गया, एक कमरे में एक कोने में तेरा बेड, एक कोने में मेरा बेड, देख लेते हैं। तू अपने साहब को ढूंढती रहे, मैंने कुछ कहा तुझे? मैंने जो मना किया ड्यूटी। अच्छा जी, तेरे साहब की ड्यूटी मतलब मैं क्या, मेरा बाप भी करेगा घंटा मेरा? चल अब घर जाने, हाँ घर आने का टाइम हो गया है। अब लौट चले, आ जा रे, अब तो लेने आ गया, अब तो चल। तो मुझे क्या पता तेरे साहब की उम्र क्या है, तेरा साहब जो है वो अकेले ही बैंड बजा गया सऊदी की, ये इंफॉर्मेशन लिख ले, तेरे काम की है। तेरा साहब जो है ना वो पाकिस्तान को आदमी लगाने दे रहा है, नहीं हमारे पास मैसेज मिला था, हमारे को टेबल पे क्या जी साहब ने एक मैसेज भेजा है, क्या है जी बताओ, क्या डील तो हो गई, डू नॉट डिस्ट्रॉय पाकिस्तान। अच्छा जी, तुम्हारे पास और कोई काम नहीं है क्या? पागल समझा है? इसको भरोसा नहीं हो रहा है इस महिला को, ठीक है? तो अब गवादर खरीद लिया तो क्या हो गया, कौन सी बहुत बड़ी चीज है? मैं किसी का पैसा थोड़ी चला रहा हूं, मेरा अपना पैसा है, मां कसम। अबे यार हद हो गई यार, दानी की कसम खा के कह रहा हूं यार, ध्रुव की कसम खा के कह रहा हूं, मेरा अपना पैसा है यार, शौर्य की कसम खा के कह रहा हूं यार, हद हो गई, प्रीति की कसम खा के कह रहा हूं, तेरी कसम खा के कह रहा हूं, और बता, मेरा अपना पैसा है यार, मैं किसी का पैसा नहीं चला रहा। और फूड वाला पैसा जो था वो तो ऑल ओवर वर्ल्ड के जो बड़े बिजनेसमैन है वो तो मुझे दे देते हैं कि भाई ये पकड़े यार, तू ही जो है डिस्ट्रीब्यूशन करा देगा, मुझे करा दूंगा सर, उस पैसे को हाथ नहीं लगाता मैं। जैसे 786 वाला आया पैसा, मैंने हाथ लगाया, नहीं लगाया ना, फिर वो 786 का उधर ही समझे, मैं नहीं करता उसको टच। वो तो उस दिन आपने बोला पाकिस्तान के मामले में, तब मैंने बोला। यार मैंने तुझे खर्चे के लिए बोल तो दिया है, एक मेरे यार 7086, अब तो 8040 हो गए, 8040 वर्ल्ड बैंक के अनलिमिटेड वैल्यू अकाउंट है मेरे पास, एक तू रख ले, तू खर्च करना तू अपने पे, तू खरीदने वरीदने के चक्कर में क्यों पड़ी है? तू फिर अजीब औरत है यार तू।
ये क्या तेरी जिद है यार, मतलब मैं भी तेरे साथ तेरे साहब की नौकरी करूं? अरे पागल औरत है यार ये। तू जब मेरे बाप तक पहुंच के कह सकती ना, तू तो कहता है बाप भी नौकरी करेगा तो तेरे भी पड़ेगी फिर दबा के गालियां। साफ सीधी सी बात है। नहीं नहीं वो नहीं है। नहीं, तेरा साहब तो बहुत हैंडसम है सुना। उम्र मैंने पूछी नहीं है, पर इतना पता है बहुत हैंडसम है। नहीं, कोई पर्सनल डिटेल कुछ नहीं बता सकते उसके बारे में, अलाउड नहीं है। मरना है मुझे, मैं जाकर के उसको दूर से देखने की कोशिश करूं? मरना है क्या मुझे? उतना बड़ा आदमी है, उतनी तगड़ी सिक्योरिटी में चल रहा है वो। मेरे ऐसे बंदे की ड्यूटी लगी है आरडीएक्स हटाने हटवाने की। मेरे को हायर करने का मतलब जानती है कितना है? हैं, ढाई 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 हजार करोड़ रुपए पर डे है। हाँ, इंडिया आया वो बकायदा, ज्यादा देर नहीं रुका वो। जीएमआर उसी का तो था, बिल्कुल था तेरे साहब का था जीएमआर। फाइनल करके गया ना डील। अरे नहीं, तेरे साहब को देख के तो हम फैशन करते हैं, दाढ़ी वाला है सुना, बेहतर ही लगता है। उसके उसका एक स्केच वायरल हुआ है बहुत पहले, तो बैठ के तसल्ली से सोच ले क्या करना है तुझे। तू बोल दिया ना, अमिताभ बच्चन तक उसकी एक्टिंग करता है ये सोच ले। मॉर्गन फ्रीमैन गॉड ऑफ अर्थ बोलते हैं उसे। नहीं, उसके उसके और हमारे बीच में तो बिजनेस वॉर है सीधी सीधी। नहीं, बदतमीजी नहीं करते हम, बिजनेस में बदतमीजी नहीं है जी, वो भी जानते हैं अच्छे तरीके से। ठीक है, नहीं, ये खोल तो कहाँ, ये तेरी वजह से थोड़ी बोल रहा हूँ, हम ये बात बोलते ही नहीं। मैं तो हार्पिक वाला तेरा किस्सा पढ़ा, पढ़ते के साथ मैंने मैसेज भेजा, मैंने कहा परचेज करिए जरा रैकेट डालिए बिड। वॉल स्ट्रीट, सौदे वॉल स्ट्रीट में होते हैं। और हिंट दे रहे, वॉल स्ट्रीट का मालिक है। उसी के ऐसा वॉल स्ट्रीट मूवी देखी है तूने, गेको जो डिस्कस कर रही है वही कैरेक्टर है, पर माइकल डगलस नहीं है। है का नाम सुना कभी? और हिंट देता हूँ तुझे, का नाम सुना है? वो है, वो का एजेंसी का नाम सुना है? वो का एजेंसी का मालिक है वो, भी मानेगी नहीं। सेंट्रल एजेंसी,
ऑल ओवर वर्ल्ड में। सीईओ पोस्ट उसके मैनेजर्स की हैं। बिल्कुल है, नहीं मैं भी हूँ कार एजेंसी में, तो इसीलिए तो ड्यूटी लगी। तुझे आना है कार एजेंसी में, कार में आ जाएगी तब हो जाएगा, तब शायद मिल पाए उससे, वरना कार एजेंसी वाले ही मिल सकते हैं उससे। पर काम है ना, उसके नजदीक ड्रग्स, क्राइम, क्रिमिनल्स बिल्कुल नहीं पहुंच सकते। स्मोकर है, सब उसी की है, मानती नहीं है। के लिख, सी ए लिख, सी ए के ए ए लिख, लिख लिया। हिंदी, हिंदी का अक्षर पता है का, वो लिख। इंडिया में काम है संभाल रहा हूँ। हर देश में का उसकी भाषा में लिखा जाएगा, उर्दू में लिख ले का, संभाल पाएगी तो संभाल ले एजेंसी। कार के अंदर क्राइम नहीं है, बहुत बहुत सख्त ड्यूटी है। हिंदी आती है तुझे, पढ़ लेती है? हाँ तो फिर आ जाएगी, कार एजेंसी में आ जा। मैं तो कईयों को लाने की कोशिश करी, आई नहीं। राबी पीस था, वो भी लाने की कोशिश करी थी, नहीं आ पाते मैडम का एजेंसी में, बहुत टफ है। वो ही लेके आया मुझे, नहीं वो नहीं है, पागल हो गई है। अरे वो देखने में भी वैसा नहीं है, ये मजाक सोच रही है। हाँ मैंने जीता वर्ल्ड हैवीवेट टाइटल, वर्ल्ड हैवीवेट टाइटल मैंने जीता। तो तेरी फोटो पर लगा तो दिया तेरे लिए, ये लोग कह रहे ये तो नहीं है साहब। अबे भाई तो क्या हो गया, कहा एजेंसी में, तो बहुत एजेंसियों के लिए काम करता हूँ मैं, तो उससे फर्क नहीं पड़ता। बिकॉज ऑफ माई टैलेंट आई एम इन कार एंड इंडिया आई एम द कार, तो क्या हुआ? नहीं नहीं कार में तो उन्होंने मेरे को वैसे ही चीफ डिक्लेयर किया हुआ है, तो जानते हुए। हाँ तो ठीक है, दो कमरे हैं, उधर उधर वाला कमरा तू रख ले, इधर वाला मेरे पास है, तो देख लेंगे क्या हो गया इसमें। नहीं इंडिया में आने में कर, अब आराम से आ, लिख ले उर्दू में, लिख ले और हिंदी में लिख ले और इंग्लिश में लिख ले, तीन तीन लैंग्वेज संभालनी पड़े। काम है लैंग्वेज, लैंग्वेज का खेल है। कहाँ के लोग दिखते नहीं हैं, जो मेन मेन संभालते हैं। मैं वैसे नहीं, सऊदियों से उसकी मेरी बात, पता नहीं क्या बात हो गई, मैंने तो पूछा ना, मैंने बोला तेरी वजह से ही तो पाकिस्तान के उसमें दिमाग लगाया हुआ उसने, जी बढ़िया बात है। हमने तो बोल दिया नहीं, हमारे को क्या मतलब है जी, हमारा तो बिजनेस सौदे हैं बस, आर्मी है उसकी अपनी। नेटो का नाम सुना है, नेटो का नाम सुना है, हैं
नेटो उसकी है, बस ये सोच ले, नेटो का मालिक है वो, और कोई नहीं, नेटो उसकी है। नॉर्दर्न अटलांटिक टेरिटरी ऑर्गेनाइजेशन, काकी फोर्स जो है ना, ये के फोर्स बनाई थी तभी तो इसकी रेल बना दी उसने, नेटो है काकी आर्मी जो है। नहीं, मर्जी है तेरी। जो बिजनेसमैन होगा ना, समझदार होगा, वो कभी भी दूसरे बिजनेसमैन से जो है क्या कहते हैं वॉर नहीं रखेगा, वो डील है तो है, पर सोच समझ के बोलना होता है, ये नहीं कि छोटा मुंह बड़ी बात हो जाए। बाकी नहीं पता भाई मुझे। चल ठीक है, इसे यार इन्फॉर्मेशन नहीं है मेरे पास।